सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अ चैनल एंड यू आर वाचिंग द 5 लाख किड। सो आई होप आप लोग ब्लॉग्स एंजॉय कर रहे होंगे। सो आज अपने पास है RC 390 एंड थोड़ा सा कंडीशन ऑफ है बिकॉज मेरा दोस्त अभी थोड़ा बाहर था तो मेंटेन कर नहीं पाया था कि पर गियर कितना जाती है और इसका टॉप एंड क्या है। आफ्टर ऑल इट्स अ BS3, अ बीस्ट ऑफ KTM। तो लेट्स सी, ट्राई करते हैं पर गियर कितना जाती है ये। तो फर्स्ट गियर से स्टार्ट करते हैं। 57 सेकंड गियर, 81 थर्ड गियर, 106 फोर्थ गियर, 131 और ये फिफ्थ गियर दे दिया मैंने। सेवन फिफ्थ गियर लिमिटर है और ये 6 गियर दे दिया मैंने। क्रॉस गियर। रुको, अभी कॉर्नरिंग है, थोड़ा सा सेफली भी देखना पड़ेगा कि आफ्टर ऑल इट्स BS3 भाई। जितनी भी हो गांड तो फटती है इसमें भी। लंबा सा स्ट्रेच मिलने दो। फिफ्थ गियर देके स्टार्ट करते हुए यहाँ से वन और 2 देखा मैंने। स्मूथ निकल रही है गाड़ी, स्मूथ। जैसे कि यहाँ पर थोड़ा सा जैम है तो मेरे को अभी मिल नहीं रहा। मेरे को एक U-टर्न लेके ट्राई करूँगा ये। यहाँ से शुरू करते फिर से। थोड़ा सा गैप मिल जाए भाई, मज़ा आ जाए मेरे को। थोड़ा सा I mean थोड़ा खाली मिले, नॉट गैप। गैप तो मार के निकल ही रहा हूँ। ये देखो, जब तब गाड़ियाँ खड़ी हो रही है। मे भी यहाँ से थोड़ा सा स्ट्रेच मिल जाए। ओ वैगनर चाचा रुको जरा। लंबा स्ट्रेच लगता है खरदा के मुंह पे ही मिलेगा मेरे को, जो देख रहा हूँ मैं यहाँ। चलो मिल गया।
तब ये लिमिटर मारी है। और मतलब BS3 RC 390 का टॉप स्पीड मैंने निकाल दिया। ये बेसिकली मेंटेन्ड नहीं है, टू बी प्रिसाइज। ओके, ये मेंटेन्ड नहीं है ये गाड़ी, तब भी ये 178 IS क्लॉक की है। तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अगर मेंटेन होती 180 आप जाती है। मज़ा आ गया। बहुत दिन से मन था एक RC 390 का टॉप एंड चेक करने का, मन था बहुत दिन से भाई। लेजिटली वाव मशीन है भाई, मज़ा आ गया भाई। वॉबल हो रही है, ये देखो वो कैसे वॉबल हो रही है। तो आई गेस ये वीडियो यहीं एंड करनी होगी। इसके बाद अब आराम से अपन घर जाएगा। तो वीडियो कैसी लगी लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर से कर देना गाइस। और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से करो ऐसे कंटेंट देखने के लिए। और इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किए हो तो ज़रूर से फॉलो भी कर लेना, द फायरफ्लाई किड। तो जाके फॉलो ज़रूर से कर लेना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टाटा बाय बाय, तब तक के लिए राइड सेफ एंड राइड हार्ड गाइस, बाय बाय।